लगातार हो रही 24 घंटे से अधिक बारिश के कारण आलोट नगर से महज 5 किलोमीटर दूर स्थित गांव पाल नगरा का संपर्क टूट गया, जिससे रहवासी बुरी तरह फंस गए हैं। हालांकि इसकी जानकारी लगते ही प्रशासनिक अमला मदद के लिए निकल पड़ा। रतलाम जिले के आलोट नगर से 5 किलोमीटर दूर स्थित गांव पाल नगरा शिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है। बारिश के कारण पानी फैल चुका है, जिसके कारण पाल नगरा गांव, जो कि 30 से 40 घरों से मिलकर बना है, वहां पर 200 से 250 लोग फंसे हुए हैं। नगर के मुख्य मार्ग तक नहीं आ पा रहे हैं। प्रशासन को इस बात की जानकारी मिली और तत्काल प्रशासनिक अमला मौके पर पहुंचा, लेकिन जलस्तर बढ़ने के कारण कोई बचाव कार्य प्रारंभ नहीं किया जा सका। अधिकारियों से संपर्क रतलाम जिले से राहत रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए रतलाम की टीम बुलाई गई। इस मौके पर कलेक्टर और एसपी भी टीम के साथ पहुंचे। पूरे क्षेत्र में लगातार बारिश के कारण काफ़ी नुकसान हुआ है। लगातार खबर मिल रही है, पूरा प्रशासन अलर्ट पे है। जगह जगह लोगों के लिए रहने की पंचायतों में, स्कूलों में व्यवस्था की गई है। कई मकान क्षतिग्रस्त हो चुके हैं, कई जगह पानी भरा हुआ है, कई गाँवों का संपर्क जो रोड के माध्यम से वो टूट गया है। तो सर, ऐसे में अभी पता चला है कि पान नगरा और सत्तीखेड़ा खतरे के निशान पर है, वहाँ पर रेस्क्यू किया जा रहा है। वहाँ पर सत्तीखेड़ा गांव जो कि पूरा नदी शिप्रा नदी के किनारे है, पाल नगरा भी शिप्रा नदी के किनारे पे है। बिल्कुल शिप्रा नदी के किनारे होने के कारण यहाँ पे संभावना है कि यहाँ पे नुकसान हो सकता है, लेकिन जैसे कि सत्तीखेड़ा के लोगों को पहले ही रेस्क्यू करके ऊंची जगह पे पहुँचाया गया है। हम लगातार पाल नगरा वालों से संपर्क बनाए हुए हैं। जैसे कोई आपदा स्थिति होगी तो हम लोग उनको भी रेस्क्यू करके उनका ऊँची जगह पे पहुँचाने की व्यवस्था करेंगे। बिल्कुल, कल शाम से भारी बारिश हो रही है और रात में भी हुई है, अभी भी लगातार हो रही है। जहाँ जहाँ भी हम लोगों को खबर आ रही है या जो लोग गांव से संपर्क टूट गया है, वहाँ पे हम लोगों ने सचिव और पटवारी के माध्यम से कोशिश करी उन लोगों को बचाव किया जाए तथा उनको ऊपर जो है ऊपर जहाँ पे पहाड़ी है वहाँ पे उन लोगों को शिफ्ट किया जा सके। ऐसी कोई अभी कोई स्थिति सिर्फ एक पाल नगरा में है, बाकी जगह तो हम लोगों ने प्रयास किया, उन लोगों को शिफ्ट कर दिया है।